वायरल इन्फेक्शन हम कैच करते तभी हैं जब हमारा इम्यूनिटी सिस्टम वीक हो, और जितनी हम दवाइयाँ लेते हैं उतनी ही हमारा इम्यूनिटी सिस्टम वीक होता जाता है और वायरसेस हम पर हावी होते जाते हैं। पहले भी कभी भी सर्दी जुकाम हुआ करता था तो हमारे घरों में काढ़ा या बहुत सारे स्पाइसेस डालकर चाय बना के दी जाती थी और धीरे धीरे 2-3 दिन में वायरल ठीक हो जाता। आज मैं आपके साथ एक ऐसी ही हर्बल टी शेयर कर रही हूँ जो सर्दी जुकाम में बहुत इफेक्टिव है और इसमें यूज हो रहे इंग्रेडिएंट्स प्राचीन काल से नेचुरल रेमेडीज की तरह यूज हो रहे हैं और इन सभी हर्ब्स पे रिसर्च में पाया गया है कि इनमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज है और जो बहुत ही इफेक्टिव होते हैं वायरल इन्फेक्शंस में। तो चलिए फिर इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रांग बनाने के लिए हम हर्बल टी बनाना शुरू करते हैं निश्रेयस किचन में। तो हर्बल टी बनाने के लिए हम एक पैन में लेंगे 2 कप पानी। इसमें डालेंगे 2 चम्मच सौंफ, 2 चम्मच साबुत धनिया, पिसी हुई काली मिर्च 3/4 चम्मच, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 3/4 चम्मच अदरक पाउडर या सौंठ, आप फ्रेश अदरक भी डाल सकते हैं, 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर, 1/4 चम्मच जायफल पाउडर। इसमें 2 चम्मच मिश्री डाल रहे हैं। अगर आप मिश्री नहीं डालना चाहते हैं तो मीठे के लिए इसमें शहद भी काम में ले सकते हैं। मीठा इसमें इसलिए मिला रहे हैं ताकि इसे बच्चे भी पी सके, लेकिन अगर आप इसमें मीठा नहीं मिलाना चाहते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे मुलैठी, जो लकड़ी फॉर्म में भी मिलती है और पाउडर फॉर्म में मिलती है, तो आप कैसे भी काम में ले सकते हैं। बस ये ध्यान रखना है कि मुलैठी एक दिन में 100 मिलीग्राम से ज्यादा कंज्यूम ना करें। फिर इसमें डालेंगे अब बेसिल लीव्स यानी तुलसी के पत्ते। इंडिया में तुलसी के पत्ते इजीली मिल जाते हैं जो कि बहुत इफेक्टिव होते हैं, लेकिन अगर आप इंडिया के बाहर हैं तो इस तरह से पाउडर्ड फॉर्म में ड्राई लीव्स मिलती हैं तुलसी की, वो आप काम में ले सकते हैं। अब इन्हें मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, बीच बीच में चलाते भी रहें और जब ये आधा रह जाएगा यानी 1 कप रह जाए तब गैस बंद कर दें और इसे छान लें। फिर इसमें मिलाएं 1.5 चम्मच नींबू का रस और गर्मा गर्म इसे सर्व करें। तो लीजिए, हर्बल टी तैयार है जिसे आप दिन में 2-3 बार पिएंगे तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम तो बढ़ेगा ही, साथ ही अगर सर्दी जुकाम या वायरल इन्फेक्शन है तो उसमें भी काफ़ी आराम मिलेगा। तो चलिए आप हर्बल टी बनाएं और स्वस्थ रहें। और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें ताकि वो भी स्वस्थ रहें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अगली बार, और तब तक के लिए ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।